आज कई भूखे भेड़िए एक साथ इकट्ठा हुए हैं और इसकी शक्ल देख सकते हो कि पूरी लार टपक रही है और ये पतरारे भी लेके आए हैं और सामने देख सकते हो कि सभी भूख के मारे एक साथ बैठ चुके हैं और जैसे ही ये तपेले में खुलेगा तब एक साथ ये सारे अटैक करेंगे और ये काफ़ी दिनों से भूखे हैं और ये देख सकते हो कि आग भी काफ़ी जल रही है और इससे अंदर से खुशबू भी काफ़ी अच्छी आ रही है। हमें लगता है कि थोड़ी देर में ये पक जाएगा और हम इसे खोल के देखेंगे और काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है ताज़ी इसकी। और ये देख सकते हो कि काफ़ी लाजवाब बन चुका है ये और एक ही साथ सब खाएंगे।